दोस्तों अगर आपके पास Oppo A5X 5G मोबाइल है तो दोस्तों उसके अंदर रिंग टोन को कैसे सेट करेंगे। तो दोस्तों जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाने के बाद दोस्तों आना है साउंड इज वाइब्रेशन, इस पर सेलेक्ट करना है। ठीक है, इस पर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको रिंग टोन का ऑप्शन। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद ऑन दिस डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर सेलेक्ट कर देना है। आपकी गैलरी में जितनी भी रिंग टोन सॉन्ग आपके होंगे सारे मिलेंगे। आप लोग यहाँ पे बजा के भी चेक कर सकते हैं। आप लोग मनपसंद रिंग टोन को सेलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना है। धन्यवाद।